इसका साउंड सुन के बहुत मज़ा ही आया, बहुत ज़्यादा साउंड है। और हाय गाइज, और इतना अच्छा लगा, बहुत ज़्यादा साउंड है इसमें। और आगे चलिए, यहाँ पे हमारी गाड़ी खड़ी हुई है। यहाँ पे देखिए मेरा गाड़ी यही है, और इधर राइडर सब आए हैं और इधर ले चलते हैं ZX 10R से मिलवाने के लिए। और देखिए कितना वाह हरी पड़ी है, वाह गाइज कितना अच्छा लग रही है ये, वाह। MRS राइडर भैया है यहाँ पर, उसी का गाड़ी है। हाय गाइज, और देखिए यहाँ पे सूरज भैया भी आ रहे हैं उधर से, वो भी देख रहे हैं गाड़ी के।